Good morning students, I am Ashutosh and you are welcome to my YouTube channel Innovative Ashutosh. Students, आज वर्ड फैमिली का 45th पार्ट है। इसमें हम लोग जानेंगे साउंड ऑफ आई एन ए, साउंड ऑफ आई एन जी, साउंड ऑफ आई एन के एंड साउंड ऑफ ओ सी के। चलिए जानते हैं एक एक करके वर्ड्स को पढ़ते हैं, फिर जो साउंड आएगा उसको हम लोग मेंशन करेंगे। ओके, उसको लिखेंगे। SPINE स्पाइन, DINE डाइन, MINE माइन, KINE काइन। सब में कौन सी साउंड आ रहे थे? आइन, है ना? स्पाइन, डाइन, माइन, काइन। आगे देखें, RING रिंग, BLING ब्लिंग, THING थिंग, TELLING टेलिंग। तो सब में कौन से साउंड आ रहे थे? इंग, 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 है ना? तो INE से आइन बना, ING से इंग बना। आगे देखते हैं, INK इंक, STINK स्टिंक, SINK सिंक, PINK पिंक, DRINK ड्रिंक। तो सब में इंक के साउंड आ रहे थे, इंक। आगे देखते हैं, CLOC के क्लॉक, MOC के मॉक, STO के स्टॉक, ROC के रॉक, COC के कॉक, SOC के सॉक। तो सब में ऑक, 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 यही साउंड आ रहे थे, ऑक। तो जहाँ भी रहे पीछे में लगा हुआ OC के समझ जाएं ये कौन से फैमिली का है, कौन से वर्ड फैमिली का? ऑक, ऑक, ऑक। तो इस तरह से इसके साउंड आएंगे। तो एक बार रिवीजन और करते हैं। स्पाइन, डाइन, माइन, काइन, आइन फैमिली। रिंग, ब्लिंग, थिंग, टेलिंग, इंग फैमिली। इंक, स्टिंक, सिंक, पिंक, ड्रिंक, इंक फैमिली। क्लॉक, मॉक, स्टॉक, रॉक, कॉक, सॉक, ये ऑक फैमिली। तो साउंड ऑफ ऑक, साउंड ऑफ इंक, साउंड ऑफ इंग, साउंड ऑफ आइन, INE दैट इज आइन। तो आशा करता हूँ बच्चों आप साउंड को समझ गए होंगे। इससे क्या होगा, आपको शब्द पढ़ने में असुविधा नहीं होगी, आप रुकेंगे नहीं। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो की नए टॉपिक में, नए साउंड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।